अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हमारे पास है सैमसंग गैलेक्सी A70। इस मोबाइल में चार्जिंग का इशू है, स्लो चार्जिंग दिखा रहा है ये। तो इसका हम चार्जिंग जैक चेंज करेंगे और देखेंगे कि ठीक होता है कि नहीं। सबसे पहले पुराना जो चार्जिंग जैक है इसको उतारेंगे। पूरा ये माइक्रोस्कोप से हम जो है ऑब्जर्व करेंगे और आपको भी दिखाएंगे LCD पे। पहले इसको धीरे से उतारेंगे पुराने जैक को, उसके बाद नया लगाएंगे और फिर जो है ट्राई कराएंगे कि फास्ट चार्जिंग करता है कि नहीं। अब फ्रंट से इनको साफ करेंगे डिसोल्डरिंग वायर से। देखिए डिसोल्डरिंग वायर से हम इसको साफ कर रहे हैं ताकि हम नया चार्जिंग जैक इसमें अच्छी तरह से लगा पाए। आपको जो है नया चार्जिंग जैक लगाते वक्त हम LCD भी दिखाएंगे किस तरह से इसको 100% जो है सेट करना होता है। पूरी क्लीनिंग के बाद अब हम जो है इसमें नया चार्जिंग जैक लगाएंगे। सबसे पहले ये ध्यान रखना होता है कि ये चार्जिंग जैक जो है ये अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए और ओरिजिनल होना चाहिए, तभी जो है ये 100% रिजल्ट देगा। देखिए किस तरह से अब LCD पे देख सकते हैं, माइक्रोस्कोप के ज़रिए जो है 100% हम इस पे लगाएंगे। ये 100% रेडी हो गया है। अब हम इसको वापस सेट करेंगे मोबाइल फ़ोन पे और आपको जो है फास्ट चार्जिंग दिखाएंगे। एनालाइजर है, देखिए 9 वोल्ट 1.1 एम्पियर की करंट ले रहा है। फास्ट चार्जिंग भी आपको शो कराएंगे। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें।